Hey guys, welcome back to our channel, Just Showbiz. आज के सेगमेंट में हम लेकर आए हैं एक्सक्लूसिव कॉन्वर्सेशन विद इंडियन टेलीविजन एक्ट्रेस समीक्षा जायसवाल, जो फिलहाल दंगल टीवी के शो कंट्रोल रूम में नजर आ रही हैं। तो आइए सुने समीक्षा के साथ हुई पूरी बातचीत। I'm playing a cop for the first time. Explain. I'm very proud, honestly, to be here. And it's a very different role from what I've portrayed previously. Because it's a very daily soap and in Babu and Ghar Ka. But it's all... अब वो चीज़ से हम परे हैं, अब हम इससे काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं, अब हम दुनिया के बारे में सोच रहे हैं, अब हम लॉजिक्स पे जा रहे हैं, अब हम क्राइम सॉल्व कर रहे हैं। सो इट्स अ वेरी डिफरेंट जॉनर ऑल टुगेदर, इट्स अ वेरी डिफरेंट जॉनर, तो इट्स अ वेरी न्यू एंड चैलेंजिंग रोल फॉर मी। Yeah, that I'm still working on, by the way. I get a lot of notes, क्योंकि वो चीज़ में मैं अभी भी थोड़ा सा lack कर रही हूँ, but I think the time I'm obviously going to improve. It's a very fresh role for me. I've not ever played a police and a cop role in like past. तो अभी मेरे लिए भी वो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे adaptation हो रहा है, but I think I'll be good. But क्या can we see you doing disguises casting? Yeah, there are disguises. That's going to be there. At least थोड़ा different हम दिखे उसमें भी. So yeah, अब I've done that. अभी हमने किया है वो. So we're going to do that. Now this is like a third show, right? Yeah, it's my third show. Now how much you find comfortable in the TV industry? I'm comfortable in the TV industry. I'm very comfortable here. I mean, it's like my bread and butter. It's my second home. I have to work here. And I think I've gotten very comfortable and used to it. And you're lucky also to get different genres. All shows are completely different. Yes. I'm very proud of it, to be honest. I mean, my first show was where it was a very subtle, simple ladki. And is it still recording? Yeah. It was a very simple, sober ladki. Yeah, right. Uh-huh. And the second was Noor with a lot of powerful shades of grey, and she was good, she was bad, and she did a lot. And then now it's a cop. It's a completely different genre. I think I love taking up challenges, and I hope I keep doing this. वो मुझे लगता है मैं फैंस पे छोड़ती हूँ. आई मीन आई टुक अ ब्रेक फॉर अ वाइल, राइट? आई होप दैट डजंट काउंट, बट इफ आई सी आई डन गुड फॉर माई सेल्फ. आई एम वेरी प्राउड ऑफ व्हाट आई हैव डन, एंड आई स्टार्टेड एट 19, सो आई थिंक आई हैव डन 3 शोज, दिस इज माई 3rd शो. सो आई एम वेरी हैप्पी विद माई चॉइसेज व्हिच आई हैव मेड, व्हिच मेक्स मी वेरी प्राउड अबाउट माई सेल्फ. आई नो मैन, उनकी मतलब स्टोरी बहुत जल्दी खत्म कर दी मुझे ऐसा लगता है, है ना? स्टोरी ना उन्होंने 6 महीने की 1 महीने में खत्म कर दी, फटाफट खत्म हो गई. आई फेल्ट सी आई पुट माई हार्ट एंड सोल इन इट. मैं मुझे लगता है आज भी मुझे नूर के नाम से जाना चाहता है. आई थिंक इन इटसेल्फ अगर वो 6 महीने चला है, इट्स इन इटसेल्फ अ वेरी बिग अचीवमेंट, बिकॉज मुझे आज भी लोग नूर बुलाते हैं. आज 2 साल हो गए शो को, फिर भी अगर लोग मुझे जानते हैं 6 महीने के शो जो आया गया, तो आई थिंक आई डिड आई एटलीस्ट मेरा मार्क तो छोड़ के गई हूँ मैं. आगे चल के और किस तरह किरदार निभाना चाहोगे आप? क्या और किस तरह किरदार निभाना किरदार मैंने ऐसा सोचा नहीं है ऑनेस्टली, बट लॉजिकल सो फॉर, बट आई वुड वांट टू गो फॉर वेब शो आल्सो, एंड इफ गॉड गिव्स मी द यू नो कि मैं फिल्म भी कर पाऊँ, चांस टू डू फिल्म, आई वुड लव टू डू इट. It should be in grounds where there is a very thin line. You know, I mean, आप समझ रहे हो कि वो जो thin line है ना, अगर वो इस पार है तो it's good. अगर वो इस पार है then I'm not okay. I mean there should be grace and class and it's okay. Bold scenes are different from dirty scenes. There is a huge difference in both the lines. I don't want to cross that line. And यहाँ total 5 actors हैं. आपकी उनके साथ relation कैसी जम रही है? बहुत closest भी. Very sweet, closest. I think closest I'd call Cheshta and Shivangi, because I think I'm a girl's girl. The girl's school से हूँ, तो मेरी लड़कियों के साथ एक अलग ही bonding होती है, हर बारी होती है.
तो इस बार भी वैसा ही है. आई ऑलवेज कम विद द गुड पीपल फ्रॉम माय शो. तो अभी भी मतलब सोफा लड़की भी बहुत अच्छे हैं, मतलब शांतनु इज अमेजिंग, आयुष्मान इज अमेजिंग, बट गर्ल्स आर गर्ल्स तो हमारी अलग बात हमारी, बट बहुत अच्छे सब, बहुत अच्छे. बहुत प्यार मिला, मतलब बहुत सारा प्यार मिला है एंड अभी भी मिलता है और उतना ही मिलता है, उससे ज़्यादा मिलता है. मतलब एक थोड़ा सा प्रेशर आ जाता है अगर मैं स्क्रीन पे नहीं आती हूँ तो, वो एक कुछ भी मिलता है कि भाई मतलब दे आर वेटिंग, आई हैव टू दे बी देयर बिकॉज फॉर देम आई एम सच एन इम्पॉर्टेंट पर्सन एंड आई एम सो ग्रेटफुल फॉर इट. आई थिंक इन इटसेल्फ इज़ अ बिग थिंग, मतलब वो अचीव करना है कितनी बड़ी बात है. तो मेरे फर्स्ट शो से तो मुझे बहुत कुछ मिलता है. मैं कभी भी चैलेंज लेने से घबराई नहीं हूँ, ये चीज़ मैंने सोची नहीं. आई थिंक जब फैंस होते हैं, अगर ट्रू फैंस होते हैं तो दे विल बी लव एंड आई थिंक दे लव मू एंड इट वॉज, वो नेगेटिव तो थी ही नहीं बट उसके शेड्स थे. शी एंडेड अप बीइंग अ पॉजिटिव गर्ल एज अ हीरोइन होती ना, बट उसमें इतना अलग अलग चीज़ थी, वही तो मुझे अट्रैक्ट किया उस शो को लेने के लिए. Any message to your fans? Honestly, I hope they love me enough to watch this show. And please, guys, give me a chance. Don't get disappointed. I worked really hard for it. Thank you very much. Thank you. So sweet. तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेगमेंट. अगर आप चाहते हैं कि आपको इंडियन टेलीविजन की ऐसी और भी लेटेस्ट खबरें, गॉसिप्स और अपडेट्स मिलते रहें तो हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए.